ओब्लिवियन ने इस बार लाया है एक ऐसा गैजेट जो रूम को बदल देगा। ये 3-in-1 LED लैंप सिर्फ लाइट नहीं देता बल्कि ह्यूमिडिफायर और मॉस्किटो रिपेलेंट भी है। गर्मियों और बारिश में मच्छरों से परेशान, बस इसे ऑन करो और चैन से सो जाओ। सॉफ्ट मिस्ट आपके रूम की ड्राइनेस को दूर करके स्किन फ्रेश रखता है। इसकी सॉफ्ट LED नाइट लाइट रोमांटिक भी है और कामिंग भी। क्रेसेंट मून डिजाइन इतना स्टाइलिश है कि टेबल पर रखो तो डिकॉर का चार्म बढ़ा देगा। USB पावर्ड और साइलेंट ऑपरेशन, मतलब बेडरूम, ऑफिस या बेबी रूम, हर जगह परफेक्ट। ओब्लिवियन का ये गैजेट हेल्थ, कंफर्ट और स्टाइल तीनों साथ लाता है।